हेलो वीवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डी के किचन्स। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी। और आप लोगों को देखने से पता चल ही रहा होगा कि ये है स्वीट कॉर्न मुरमुरा। तो चलिए अब देखते हैं कि बहुत ही इजी तरीके से इसे हम कैसे बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए स्वीट कॉर्न्स, जिसे हाफ बॉईल कर लिया है, मुरमुरा या राइस पफ भी बोलते हैं इसे, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, लेमन, चंकी चाट मसाला, ग्रीन कोरिएंडर लीव्स, अनियंस, कैरेट, टमाटो। अब पहले हमें एक बाउल में स्वीट कॉर्न डाल लेना है। उसमें अपने टेस्ट के अनुसार रेड चिली पाउडर और सॉल्ट मिला लें। उसके बाद चंकी चाट मसाला ले लिया है यहाँ पे, टमाटो, कैरेट, ऑनियंस। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये बहुत ही हल्का नाश्ता है, जो भी डाइट पे हैं वो इसे ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी और अच्छा है। अब इसमें लेमन डाल लिया है। इसे अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करना है। अब इसमें राइस पफ मिला लें। कोरिएंडर लीव्स लिया है यहाँ पे चॉप किया हुआ। ये जो हमारा स्वीट कॉर्न मुरमुरा है बिल्कुल बनकर तैयार है। अब इसे सर्व करें और इसका मज़ा लें। आप लोग ज़रूर ट्राई करें इसे एक बार। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। फॉर रेगुलर नोटिफिकेशन प्रेस बेल आइकॉन। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।